आज हम देखने वाले हैं सीआरसी जॉयस का जनवरी 2026 का कंस्ट्रक्शन अपडेट जो कि सीआरसी ने रिलीज किया है। वीडियो देखने से पहले हम ये जान लें कि इस प्रोजेक्ट का जो पोजीशन है वो इस दिवाली से पहले है। इट मींस कि अगर आप रेडी टू मूव इन या नियर टू पोजीशन कोई ऑप्शन देख रहे हैं वो भी लग्जरी सेगमेंट में, तो ये आपके लिए परफेक्ट ऑप्शन हो सकता है। और आपको ये भी कंफर्म करता चलूं कि मई जून तक इनका जो क्लब हाउस है वो फुल्ली ऑपरेशनल देखने को मिलने वाला है। अगर आप सीआरसी जॉयस में फ्लैट बाई या सेल करना चाहते हैं तो आप हमारी सेल्स टीम को कनेक्ट कर सकते हैं। आइए चलते हैं, हम कंस्ट्रक्शन अपडेट देखते हैं जो कि सीआरसी ने रिलीज किया है जनवरी मंथ का। और उससे पहले एक चीज और मैं बता दूं कि इस पे हम डिटेल्ड कंस्ट्रक्शन वीडियो बनाने वाले हैं, तो चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। आइए देखते हैं कंस्ट्रक्शन अपडेट।